बार्ड फ्लू रोग इन्फ्लुएंजा भाइरस द्वारा होता है। यह भूताणु साधारणतः पक्षी जेपरिक कुकुड़ा, बतक, हंस, टर्की इत्यादि क्षेत्र में देखा जाए। मनुष्य माने जेतेबेले बार्ड फ्लू भूताणु संक्रमित पक्षी मानक मांस एवं अंडा खाई सेतेबेले मनुष्य माने भी एहार शिकार होइथांती। बार्ड फ्लू रो अनेक भेरिएंट रही सेथि मध्यरु अनेक मनुष्य को संक्रमित करिनथांती, किंतु 4टी भेरिएंट जेपरिक H5N1, H7N9, H5N6, H5N8 मनुष्य को मध्य संक्रमित करथांती। एही कारणरू अनेक लोकंकर मृत्यु मध्य होई सारिछि। हेल्थ एक्सपर्ट्स मानक अनुसार मनुष्य मानक हेउथिबा अधिकांश बार्ड फ्लू H5N1 भेरिएंट द्वारा होइथाय। एही भेरिएंट एते घातक होइथाय जे एहा द्वारा संक्रमित 10 जनक मध्यरु 6 जनक मृत्यु होई जाय पारे। मनुष्य किपरि व्यापे बार्ड फ्लू? संक्रमित पक्षी मानक छुईबा किंबा सेमानकर मल, लाळ, बासस्थान को छुईबा द्वारा एही रोग व्यापी थाए। संक्रमित पक्षी मानक मांस एवं अंडा खाइबा किंबा पक्षी मानकर रहिबा स्थान रे अवस्थापन कले एही रोग व्यापी थाए। बार्ड फ्लू रो लक्षण: जदि पक्षी मानकर श्वासक्रिया करिबारे समस्या देखा दिए, आखि कान नाकरू पानी बाहरे, पर गुड़िक फुलिला भली देखा जाए, पक्षीटी चाली न पारी गोटिए स्थान रे दीर्घ समय धरी पड़ी रहे एवं अंडा देबार परिमाण कमी जाए, तेबे संभावना थाए कि पक्षीटी बार्ड फ्लू द्वारा संक्रमित। सेहीपरि मनुष्य मानकरे थंडा, ज्वर, काश, मुंड बिंधा, शरीर पीड़ा, निश्वास नेबारे समस्या, बांती, डायरिया एवं हार्ट बीट वृद्धि आदि बार्ड फ्लू लक्षण। बार्ड फ्लू रोगर प्रतिकार: कुकुड़ा, बतक भली पक्षी मानक ठारू दूरे रुहंतु। जदि आपण मांस एवं अंडा खाउछंती तेबे सेगुडीकु भल भाबरे उच्च तापमात्रा रे रंधन करंतु। काश, थंडा और ज्वर रे पीड़ित मनुष्य मानक ठारू दूरे रुहंतु। जदि आपण बार्ड फ्लू संक्रमित अंचल को जाउछंती तेबे मुहरे मास्क पिंधि जांतु। जदि आपणक ठारे एपरि किछि भी लक्षण देखा जाए तेबे तुरंत डाक्तरक सह परामर्श करंतु। तेबे आपणक अंचल रे बार्ड फ्लू होइछि कि नाही कमेंट माध्यम रे जणांतु। भिडियोटी को अति मात्रा रे लाइक एवं शेयर करबा सहित आम चैनल खांटी ओडिया फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर दियंतु।